नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी एलएस एक्सपेक्टोरेंट के बारे में, जो खांसी में इस्तेमाल होने वाली एक दवा है। खांसी दो तरह की होती है। पहली, सूखी खांसी, जिसमें बलगम नहीं निकलता। दूसरी, बलगम वाली खांसी, जिसमें गाढ़ा कफ बनता है। खांसी एलएस एक्सपेक्टोरेंट खास तौर पर बलगम वाली खांसी में असरदार है। इस सिरप में 3 दवाइयां होती हैं। लेवोसल्ब्यूटामोल फेफड़ों की मांसपेशियों को ढीला करता है, एम्ब्रोक्सोल बलगम को पतला करता है और गुएफिनसिन बलगम को चिपचिपा होने से रोककर आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है। खांसी एलएस एक्सपेक्टोरेंट के मुख्य उपयोग हैं खांसी और बलगम में राहत, ब्रोंकाइटिस में आराम, अस्थमा के मरीजों में सांस लेने में आसानी और सर्दी जुकाम के दौरान बलगम साफ करना। इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही ले। खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। बोतल को अच्छी तरह हिलाएं और मापने वाले कप या सिरिंज से ही खुराक लें। कुछ लोगों में मतली, उल्टी, चक्कर, सिर दर्द, नींद आना, पेट में दर्द या दस्त हो सकते हैं। अगर लक्षण ज्यादा बढ़े तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको इस दवा से एलर्जी है तो इसका इस्तेमाल न करें। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं डॉक्टर की सलाह लें। बच्चों को केवल डॉक्टर के निर्देश पर ही दें। खांसी एलएस एक्सपेक्टोरेंट को ठंडी और सूखी जगह पर रखें। सीधी धूप से दूर रखें। बच्चों की पहुंच से सुरक्षित जगह पर रखें। अगर गलती से ज्यादा खुराक ले ली जाए तो लक्षण हो सकते हैं तेज धड़कन, चक्कर, बेचैनी, कंपी, नींद न आना या जी मिचलाना। ऐसी स्थिति में तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, याद रखें, खांसी एलएस एक्सपेक्टोरेंट सिर्फ एक दवा है, इलाज का विकल्प नहीं। लगातार खांसी या सांस की समस्या होने पर हमेशा डॉक्टर से सलाह लें।